आज मैं हूँ इस विशाल झाड़ी के बीच में, जिसको हम बोलते हैं रत्ती, गुंजा। गुंजा का यह लता है। गुंजा की लता के बीच में मैं बैठा हूँ। इसका जो लाभ है वह मैं आपको बताने का भरसक प्रयत्न करूँगा। तो इसका जो प्रयोग है, एक सरल प्रयोग, इसकी जो जड़ है, इसकी जड़ बहुत ही गुणकारी है आपके कफ रोगों के लिए भी। आप करीबन 3-4 ग्राम आप जड़ को ले लीजिए, उसको उबाल करके काढ़ा बना करके आप पीते हैं तो वो आपके लिए लाभकारी है, आपके कफ रोगों के लिए।